Hi guys, welcome back to my channel. We are meeting here after very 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 long period of time. I guess you all have missed me. Okay, so here I am today with a very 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 informative information for you all. Okay, especially for the NEET aspirants, people with high marks वो तो side government college लेके side हो लिए, ठीक है? And जो dilemma में फंस जाते वो हम जैसे बच्चे, average marks वाले बच्चे. Okay, so okay, see, if you are willing to take admission in any private medical college, so you need to be very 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 sure because आप इतने पैसे अगर किसी चीज़ पे खर्च कर रहे हो, तो you should be very sure in yourself that it is the best for you. Okay, देखो ऐसा scene नहीं है कि degree है and private medical college है तो सब कुछ best ही होगा. नहीं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी होगी before getting that admission in that. So here I have made like 5 things you need to consider before considering any private medical colleges. So let's get started. Moving on to the very first thing, that is hospital facilities. Okay, देखो क्या है कि अगर आपके पास बहुत सारे कॉलेजेस के लिस्ट हैं, स्टेट्स हैं, आप सबसे पहला काम क्या करोगे, उसके हॉस्पिटल फैसिलिटीज के बारे में जानो. पेशेंट का इनफ्लो कितना है. यहाँ पे हमारे बिहार में एक कॉलेज है, नाम आई विल नॉट से राइट नाउ. ओके, तो वहाँ पे महीने में एक दो पेशेंट आते हैं, ठीक है? तो यू नीड टू कंसिडर दिस थिंग, क्योंकि वो भी एक प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है, बट इतने कम पेशेंट आते हैं तो आप क्या ही सीखोगे वहाँ पे जाके, ठीक है? तो इस चीज़ का ध्यान बहुत ही ज़्यादा रखना होता है, बिकॉज MBBS इज ऑल अबाउट लर्निंग एंड गेटिंग एक्सपोजर टू द पेशेंट. अगर आपको पेशेंट ही नहीं मिलेगा तो आप सीखोगे कहाँ से. सो दिस इज द थिंग यू नीड टू कंसिडर वेरी क्लियरली. ओके, सी, तो आप अब बोलो कि मैम ये हमें कैसे पता चलेगा, हाउ विल यू गेट टू नो दिस, बिकॉज ये हम उनके वेबसाइट पे और एनीथिंग पे तो नहीं लिखा होगा. तो इसकी सल्यूशन है मेरे पास. आई विल टेल यू आफ्टर 2-3 पॉइंट्स, बिकॉज उसमें ही सेम चीज़ें इंक्लूड हो जाती है. ओके, मूविंग ऑन टू द सेकेंड टॉपिक, दैट इज बॉन्ड सिस्टम. या यू हर्ड इट राइट, बॉन्ड सिस्टम. बिकॉज कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पे मेडिकल कॉलेजेस में बॉन्ड सिस्टम भी है. लाइक आफ्टर कंप्लीटिंग योर MBBS डिग्री यू हैव टू सर्व देयर फॉर 2-3 ईयर्स, समथिंग लाइक दैट. इट डिपेंड्स ऑन द स्टेट एंड इट डिपेंड्स ऑन द कॉलेजेस. तो किसी भी कॉलेज को सेलेक्ट करने से पहले प्लीज़ उसकी वेबसाइट को क्लियरली पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, कॉन्टैक्ट करो, काउंसलर से बात करो, बच्चों से बात करो, कहीं से भी करो. जस्ट नो अबाउट देयर बॉन्ड सिस्टम कि उनमें कितने साल का बॉन्ड है. अवेलेबली आई विल सजेस्ट यू कि उन कॉलेजेस में जाओ जहाँ पे बॉन्ड सिस्टम नहीं है, क्योंकि अगर बॉन्ड सिस्टम है तो आप वहाँ पे रिस्ट्रिक्टेड हो जाओगे. यू विल नॉट बी अलाउड टू गिव योर नीट PG एग्जामिनेशन अंटिल यू हैव क्लियर्ड दैट बॉन्ड सिस्टम वाला पीरियड. इफ यू वॉन्ट मी टू टेल यू अबाउट दिस थिंग, प्लीज टेल मी इन द कॉमेंट सेक्शन बिलो. ओके, सो द थर्ड एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज, okay, so as we are talking about NEET and the colleges, how can we just forget an academy? So our special week is again back. Like if you are taking subscription now, you will get 10% plus 10% discount. So if you are thinking of taking a drop or anything, this platform is the best for you, as it has come up with so many of tests and everything every week, every month, with different syllabus, with full syllabus, partial syllabus, everything is here in this scenario. So don't forget to visit my profile on Unacademy. Just search for Prachi Raj and you will be directed to my page, which is this. And I have just completed like plant physiology and evolution chapter. Just go through them and tell me in the comment section how did you like the lectures, and most importantly, did you memorize it or not? Okay, so we have also launched this Droppers to Topper Batch 2.0, and it has already started from 12th of November, and this Droppers batch, which is going to start on 17th of November, Ayushman batch for NEET 2022 and 17th of November, and we have this topic wise DPPs, 30-minute 30 questions, starting from 8th of November. Don't forget. So this NEET UG Mega Combat, which is again on 21st of November, 11 a.m. for all the classes 11, 12th and
dropper as well, you will get 100% of scholarships enrolled now, and also use this referral code PRACHIRAZ63 to enroll for free. Hopefully meeting you in my live sessions on an academy. Till then, just enjoy the budget. Most heart paining and most difficult thing is the budget, जो बहुत ही ज़्यादा problem होता है private medical college के लिए especially, because you have to spend like lakhs and crores in that. So अगर आप deemed universities के लिए जा रहे हो, so they will cost you above crore only, इतना तो ध्यान में रखते जाना, ठीक है? But deemed universities अच्छा है, वहाँ के infrastructure अच्छे मिलेंगे, facilities अच्छी मिलेगी, and है कुछ कुछ फ़ायदे हैं उसके भी हैं, ठीक है? So talking about the budget, what I wanted to tell you is that, क्योंकि websites पे जो लिखे होते हैं ना फीस एंड बजट एंड ऑल, ज़रूरी नहीं है कि वो हर बार सही हो, ठीक है? वो ईयर टू ईयर चेंज होते रहता है. एंड द हिडन चार्जेस, मोस्ट इम्पॉर्टेंटली द हिडन चार्जेस, वो हमारे वेबसाइट पे मेंशन नहीं करते. वो आपको कहाँ से पता चलेगा? तो आपको इंटेंस रिसर्च करना पड़ेगा उसके. सो यू नीड टू कंसिडर दिस थिंग, दिस बजट वाला थिंग, ओके? एंड द फोर्थ, लेट मी स्पिल द सीक्रेट in front of you, what I did. See, देखो आप क्या करो, अगर आपको किसी भी colleges के बारे में best जानना है ना, तो उसकी website पे चले जाओ. बोल मैम ये तो हमें पता है, कुछ नया बताओ, ठीक है? website पे तो हम सभी जाते, counselor के पास हम सभी जाते, कुछ नया बताओ ना, इतना कब से बोल रहे हो, कुछ नया बताओ. Okay, I will tell you. देखो website पे सारी information नहीं मिलती है, so what you are gonna do is, Instagram चलाते हो? सभी चलाते होगे, I know. हम चलाते हैं, सारे बच्चे चलाते हैं. करो इंस्टाग्राम पे जाओ, यूज़ दैट सर्च वाला बार, यूज़ दिस सर्च वाला बार, हैशटैग डालो, ठीक है? एंड जिस भी कॉलेज के बारे में आपको सर्च करना है, फॉर एग्जांपल अगर आपको बनारस में जो हेरिटेज है उसके बारे में अगर सर्च करना है, तो हैशटैग हेरिटेज मेडिकल कॉलेज लिख दो. बहुत सारे हैशटैग्स ओपन हो जाएंगे लाइक दिस, ठीक है? लाइक दिस, किसी एक पे क्लिक करो एंड पेजेस पे जाओ, वो पेजेस से फॉलोविंग्स में जाओ, आपको बहुत ही सारे उस कॉलेजेस के बच्चे मिल जाएंगे, ठीक है? रैंडमली टेक्स्ट देम ऑल, टेक्स्ट देम ऑल, ठीक है? जिनका पब्लिक मिल गया तो बेस्ट है, अगर प्राइवेट है प्लीज़ सेंड देम अ रिक्वेस्ट. और बहुत ही हम्बली पूछना, ये नहीं कि अब डांट के पूछ रहे कि नहीं अब तो बताओ ही बताओ कैसा कॉलेज है, क्या है, नहीं है, नहीं. हेलो मैम, हेलो सर, हेलो बॉस, ऐसे करके उनको रिक्वेस्ट करो. टेल देम योर डिफ़िकल्टीज़, कि आपको सारी चीज़ें नहीं पता चल पा रही है, आपको एडमिशन लेना है वहाँ पे, एंड यू आर फाइंडिंग इट वेरी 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 डिफ़िकल्ट टू गो विद इट. सो दे विल हेल्प यू, बिकॉज आई हैव डन द सेम. मैंने बहुत सारे कॉलेजेस के बारे में ऐसे पता करना चाहा था. आई टॉक टू द पीपल ओवर देयर, स्टूडेंट्स ओवर देयर, आई टेक्स्टेड देम रैंडमली, नहीं भी तो लाइक 40-50 पर्सन को मैंने टेक्स्ट करा था, ठीक है? सम ऑफ देम हैव ऑल्सो रिप्लाइड. ऐसा नहीं है कि सारे इग्नोर मार देते हैं, कुछ कुछ रिप्लाई कर देते हैं, ठीक है? सो इट डिपेंड्स ऑन योर मेहनत एंड योर पेशेंस लेवल, फॉर द मोस्ट इंपॉर्टेंटली पेशेंस लेवल, ठीक है? तो पेशेंस नहीं खोना है, जस्ट वेट फॉर देयर रिस्पॉन्स, बिकॉज दे हैव ऑल्सो लॉट्स ऑफ वर्क टू डू. तो इसे ऑफेंड नहीं होना है कि मैम वो तो रिप्लाई ही नहीं कर रहे, ये नहीं कर रहे, वो नहीं कर रहे. जस्ट हैव पेशेंस, ओके? सो दे विल रिप्लाई यू ऑल. तो ये काम करो, सबसे बेस्ट रहेगा उन, क्योंकि स्टूडेंट्स जो वहाँ पढ़ रहे हैं, दे विल टेल यू द सीक्रेट्स एंड द ट्रूथ अबाउट दैट कॉलेज, ठीक है? ये मैटर करता है, लॉजिकल भी है, सोच के देखो. ओके, सो जस्ट आस्क देम कि इज देयर एनी हिडन चार्ज इन दिस कॉलेज, इज देयर एनी बॉन्ड सिस्टम फॉर दिस कॉलेज, is there, how is the studies over there, practical कैसे है, कितने cadavers provide कराते हैं for the practical to be done, कितने professors, मतलब इस तरीके की चीज़ें आप पढ़ सकते हो, वहाँ से देख सकते हो. Okay, fourth important thing is, my god, इसको तो कभी मत लाइक लाइटली कभी मत लेना इन चीज़ों को. दैट्स इन सम कॉलेजेस ना, आई थिंक यूपी के कुछ कॉलेजेस में ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन है. अगर आप एरा मेडिकल कॉलेज को ले लोगे या फिर किसी और मेडिकल कॉलेज को ले लोगे, दे हैव लाइक 10-15% ऑफ देयर फीस हाइक एवरी ईयर और एवरी ऑल्टरनेट ईयर, समथिंग लाइक दैट, ठीक है? तो ये आप सर्च कर लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंटली जब भी आप किसी काउंसलर के पास जा रहे हो या वेबसाइट पर सर्च कर रहे हो, जस्ट सर्च फॉर इट कि कहीं उसमें ये तो नहीं लिखा कि हर ऑल्टरनेट ईयर पर आपके फीस में हाइक होगा, या सम एडिशनल चार्जेस आर देयर, मिशलेनियस चार्जेस. ये सारी चीज़ें देख लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, बिकॉज आई हैव सम फ्रेंड्स ऑफ माइंड विच हैव गॉन देयर. तो उनका ये सीन है कि उनका हर ऑल्टरनेट ईयर पे 10-15% ऑफ फीस हाइक होगा. सो
हाउ पेनफुल इट इज़ यू कैन जस्ट इमेजिन. ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान में रख लेना. एंड द फिफ्थ थिंग इज़ कि अगर आप थोड़े घुमक्कड़ टाइप के इंसान हो, ठीक है, और पढ़ाई भी चाहिए, घुमक्कड़ भी चाहिए थोड़ा सा, तो उस लोकेलिटी में कॉलेज ढूंढ लेना. ठीक है, मतलब डिपेंड करता है कि किस लोकेलिटी में आपको चाहिए, कहाँ चाहिए. एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज़ जिस भी स्टेट में जाओ, आपको पता है क्या होगा. देखो, आप ये सोच रहे होगे कि आप जहाँ रह रहे हो वो भी डोमिसाइल रहेगा, और जिस स्टेट से MBBS कर रहे हो वो भी डोमिसाइल आपके पास रहेगा. तो यू आर वेरी रॉन्ग इन दिस केस. ठीक है, आप जहाँ से MBBS कर रहे हो ना, वो आपका डोमिसाइल सिस्टम हो जाएगा, पहले वाला कैंसिल हो जाएगा. ठीक है, तो अगर आप किसी साउथ से कर रहे हो या मोस्ट इंपॉर्टेंटली MP से कर रहे हो, भाई MP का कट ऑफ बहुत कम जाता है विद रिस्पेक्ट टू दिस बिहार, UP, राजस्थान वाला सीन. ठीक है, इनके अलावा देखा जाए तो MP में बहुत ही कम जाता है. तो आप MP में अगर MBBS कर रहे हो, साउथ में कर रहे हो, सो यू विल गेट अ बेनिफिट आउट ऑफ इट PG सीट्स में, क्योंकि वहाँ के PG सीट्स भी ज़्यादा है और कट ऑफ भी कम जाती है. सो दैट विल बी लाइक चेरी ऑन टॉप ऑफ अ केक वाला सीन. ओके, सो आई होप आई हेल्प्ड यू अ लॉट इन दिस सीन इन चूजिंग द प्राइवेट मेडिकल कॉलेज वाला थिंग. सो लेट मी नो इन द कॉमेंट सेक्शन बिलो, does this information help you or not, or I'll come up with many more informative videos on colleges. Know in the comment section below. Okay, bye bye, take care.